हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है एलियम सीफा। इसको अच्छे से समझेंगे कि ये मेडिसिन है क्या, जो प्याज से बनाई जाती है और इसका मेन काम क्या है। ये मेनली नाक म्यूकस मेम्ब्रेन में जो प्रॉब्लम होती है उसके काम आती है, सर्दी जुकाम में काम आती है, आइज़ में काम आएगी, थ्रोट में काम आएगी और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में काम आएगी। इसका कॉमन नेम क्या है? ओनियन। बोटैनिकल नेम इसका एलियन सीफा। फिर फैमिली कौन सी है? लिलीसी, एब्रिएशन ऑल सी। फिर मेन स्पेयर क्या है इसका? नोज, आईज, थ्रोट एंड रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, इन पे काम करेगी ये। कॉन्स्टिट्यूशन एंड जर्नल एक्शन क्या है? नोज एंड नेजल म्यूकोसा पे काम करेगी, आईज, थ्रोट, लैरिंक्स एंड रेस्पिरेटरी पैसेजेस पे काम करेगी। फिर ये नोज पे क्या काम करेगी? प्रोफ्यूज वाटरी नेजल डिस्चार्ज, जिनके नाक से हमेशा पानी आता रहता है उनके लिए अच्छी मेडिसिन है। डिस्चार्ज इज एक्यूरेट एंड इरिटेटिंग, बहुत इरिटेट करता है। इट मेक्स द अपर लिप एंड नोस्ट्रिल्स सोर, बहुत ज़्यादा सोर कर देता है और उससे खट्टापन का टेस्ट आता है अगर मुंह में जाता है तो। फ्रिक्वेंट स्नीजिंग, छींक आती है उनको। बर्निंग एंड टिंगलिंग ऑफ द नोज़। फिर इसके बाद नोज़ल फील्स स्टॉप्ड स्पेशली एट नाइट, मतलब रात में नाक उनकी बंद हो जाती है। फिर सिम्टम्स में ओकर विद अ कोल्ड आफ्टर एक्सपोजर टू कोल्ड एयर, जैसे ही ठंडी हवा में आएंगे उनकी नाक हमेशा बंद हो जाती है। फिर इसके बाद है थ्रोट, बर्निंग एंड रॉनेस इन थ्रोट, ज़्यादा बर्निंग होती है और गले में दिक्कत होती है उनको, बहुत ज़्यादा स्क्रैपिंग सेंसेशन, ऐसा लगता है उनका छिल गया है पूरा गला। थ्रोट फील्स इरिटेटेड, बहुत इरिटेट करता है उन्हें उनका गला। फिर फ्रिक्वेंट क्लीयरिंग ऑफ थ्रोट, हमेशा साफ़ करते रहते हैं अपने गले को। फिर लैरिंक्स एंड वॉइस की बात करें तो होर्सनेस, रॉनेस ऑफ लैरिंक्स, बर्निंग इन द लैरिंक्स, कफ फ्रॉम इरिटेशन ऑफ लैरिंक्स। फिर वॉइस में बिकम वीक और लॉस्ट, पर्टिकुलरली यूजफुल इन सिंगर्स एंड स्पीकर, मतलब जो लोग गाना गाते हैं या फिर जिनकी आवाज़ बंद हो जाती है और वो स्पीकर हैं तो उनके लिए बेस्ट मेडिसिन है एलियम सिफा, क्योंकि सर्दी जुकाम में काम आती है। फिर उनका कफ कैसा रहता है? ड्राई रहता है, इरिटेटिंग कफ रहता है। कफ एसोसिएटेड विद अ रनी नोज, मतलब कफ के साथ साथ उनकी नाक भी आती है। टिंगलिंग इन द लैरिंक्स, उनको ऐसा लगता है कि कुछ फंसा हुआ है मेरे गले में। कफ में बी वर्स इन अ वार्म रूम, उनका कफ गले में जो रहता है ना वो गर्म कमरे में जाने से और ज़्यादा ख़राब हो जाता है। फिर इनका हेड का क्या है? हेड एक एसोसिएटेड विथ कोराइज़ा, सर्दी जुकाम होने पे उनका हेडेक होता है बहुत ज़्यादा, फ्रंटल हेडेक। फ्रंट हेड में जब पेन होता है तो उसको फ्रंटल हेडेक बोलते हैं। हैवी फीलिंग इन द हेड, बहुत ज़्यादा हैवी फीलिंग होती है हेडेक में। कंपनी प्रोफ्यूज नेसल डिस्चार्ज, हेडेक के साथ नेसल डिस्चार्ज भी होता है। फिर इनका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा रहता है? कोलिकी, एब्डोमेन पेन, बहुत ज़्यादा अकड़न होगी पेट में, बहुत ज़्यादा पेन करेगा उनका पेट, मरोड़ता है जिसको बोलते हैं। फ्लक्चुएंस, बहुत ज़्यादा गैस पास होगी। डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंस आफ्टर ईटिंग ओनियंस, उनको डाइजेशन में प्रॉब्लम होता है जब भी वो प्याज खा लेते हैं। बर्निंग सेंसेशन इन द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में ऑकर, बहुत ज़्यादा बर्न करेगा उनके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में। इसका कीनोट है एलियम सीफा, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम में बहुत अच्छी मेडिसिन है। फिर यूरिनरी सिम्टम्स देख लेते हैं 10 नंबर पे। इरिटेशन ऑफ यूरिनरी पैसेजेस, यूरिन जाते हैं, टॉयलेट जाते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। फ्रिक्वेंट डिज़ायर टू यूरिनेट,
बहुत ज़्यादा यूरिनेशन प्रॉब्लम होती है, उनको ऐसा लगता है कि मैं तुरंत ही चला जाऊं। बर्निंग ड्यूरिंग यूरिनेशन, जब यूरिन करते हैं तो बहुत ज़्यादा उनका बर्न करता है। फिर फीमेल कंप्लेंट्स देख लेते हैं। मेंस्ट्रुअल कंप्लेंट्स एसोसिएटेड विद कोराइजा और रेस्पिरेटरी सिस्टम। मान लीजिए आपको सर्दी जुकाम हो रहा है और आपकी नाक आ रही है बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से मेंस्ट्रुएशन प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं फीमेल्स को। फिर डिसएमिनोरिया में ऑकर विद कैरेक्टरिस्टिक एलियम सिफा सिम्टम्स, मतलब इसका मतलब ये है कि उनका ब्लड रुक जाता है बिल्कुल ही डिसएमिनोरिया में, और पीरियड्स रुक जाते हैं जब उनको सर्दी जुकाम होता है तब। अब इसकी मोडालिटीज़ देख लेते हैं। वर्स कब होता है? वार्म रूम, इवनिंग, एट नाइट, वार्म एयर, डैम्प वेदर। और अच्छा कब लगता है? फ्रेश कूल एयर होती है जब, ओपन एयर एंड समटाइम्स कोल्ड एप्लीकेशन। इम्पॉर्टेंट कंपैरिजन अगर करें तो किससे हो सकता है? इलियम सिफा से और यूफ्रेसिया सबर्डिला आर्सेनिकैल्मम और नक्स भूमिका से कंपैरिजन आपका आ सकता है। दो दो नंबर के बेसिस पे इनका कंपैरिजन बताइए। 5 गोल्डन पॉइंट्स भी बता देती हूँ एग्ज़ाम ट्रिप के बेसिस पे। एस्क्रेड वाटरी नेज़ल डिस्चार्ज होता है। ब्लैंड नॉन इरिटेटिंग टीयर्स आते हैं इसको। सोननेस ऑफ अपर लिप एंड नोस्ट्रिल्स। फ्रिक्वेंट स्नीजिंग, छींक आती है हमेशा। बेटर इन कूल ओपन एयर एंड वर्स इन वार्म रूम। अगर गाइस आपको मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट द बेल आइकन, जिससे कि आप अपकमिंग अपडेट्स कभी भी मिस ना करें। और जैसा मैं पढ़ाती हूँ और वो भी समझ आता है, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेशन में आप मेरे से पूछ सकते हैं। एंड उसके साथ साथ अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए उसके लिए भी कमेंट करिए। थैंक यू।